20 मिनट पे निकला था एंड पॉइंट से और अभी मैं पहुँच चुका हूँ मतलब यहाँ से अपन ऊपर जाते हैं, यहाँ पे भीड़ वगैरह रहती है, काले वाटरफॉल वाला जो व्यू पॉइंट है वहाँ पे आ चुका हूँ। और यहाँ पे आने को मेरे को लगे हैं टोटल 21 + 7 मिनट्स, मतलब लगे हैं मेरे को 28 मिनट्स लगे मेरे को ऊपर से नीचे आने में। पर यहाँ से मेरे को रास्ता याद नहीं है, तो अभी मैं यहाँ से धीरे धीरे जाऊँगा। तो मतलब 28 में कालू वाटरफॉल तक आ गया, कालू वाटरफॉल व्यू पॉइंट तक, मतलब एंड पॉइंट से आदराई ट्रैक एंड पॉइंट से कालू वाटरफॉल व्यू पॉइंट, टॉप व्यू पॉइंट इन 28 मिनट्स।